फैक्ट नंबर 1। पूरी दुनिया में सूअर की जितनी प्रजातियां पाई जाती हैं उनमें से लगभग आधे सूअर चीन में किसानों के द्वारा पाले जाते हैं। फैक्ट नंबर 2। मधुमक्खी एक बार में 20 लाख फूलों का रस पी सकती है और उसके बाद भी मात्र 45 किलो ही शहद बनाती है। फैक्ट नंबर 3। क्या आप जानते हैं कि एक हाथी अपनी सूंड में 5 से 6 लीटर तक पानी रख सकता है। फैक्ट नंबर 4। एक जिराफ अपनी 21 इंच लंबी जीभ से अपने कान भी साफ कर सकता है। फैक्ट नंबर 5। समुद्र में गहरा गोता लगाने के लिए मगरमच्छ कभी कभी भारी पत्थर भी निगल लेता है, जिसकी वजह से वह भारी हो जाता है।